हेलो गाइस, वेलकम बैक। आज मैं एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आई थिंक 100 में से 99% लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। मैं बात कर रही हूँ स्नोरिंग की। स्नोरिंग एक ऐसी प्रॉब्लम है जिन्हें इस प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है, उनको तो कुछ पता नहीं चलता है, लेकिन उसके साथ जो सोते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। एट द सेम टाइम जब आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ट्रैवल कर रहे हो लाइक बस ट्रेन में, तब अगर आपकी स्नोरिंग स्टार्ट हो जाता है तो पब्लिकली बहुत ही ज़्यादा एम्बैरेस्ड होना पड़ता है। इसीलिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव कुछ होम रेमेडी, जिसे अप्लाई करने से आप अपने स्नोरिंग को एकदम परमानेंटली स्टॉप कर सकते हो। तो देर किस बात की, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि मैं जब भी अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। स्नोरिंग की सबसे मेन रीज़न है स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग। अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में स्मोक करते हो एंड अल्कोहल लेते हो तो आपकी चेस्ट में सर्दी जम जाते हैं एंड ब्रीदिंग के टाइम में प्रॉब्लम होता है जब आप सोते हो तब। तो जितना कम इन दोनों को आप लोगे तो ही आपको बहुत ही जल्दी स्नोरिंग से छुटकारा मिलेगा। नेक्स्ट मैं बात करूँगी क्लैरिफाइड बटर यानी कि घी की। घी एक बहुत ही बेनिफिशियल चीज़ है। इसे अगर आप एवरीडे रात में सोने से पहले अपने नॉस्ट्रिल यानी कि नाक की जो छिद्र होता है दोनों, इसके अंदर लगाते हो तो क्या होता है, नाक के अंदर वाली रास्ता बहुत ही अच्छे से क्लियर रहते हैं एंड स्नोरिंग नहीं होता है। देन मैं आती हूँ टी ट्री ऑयल में। आप एक बोल में गर्म पानी लीजिए एंड देन उसके अंदर डाल दीजिए 3 to 4 ड्रॉप्स टी ट्री ऑयल। मैं यहाँ पे खादी का टी ट्री ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ। इसी पानी से आपको स्टीम लेनी है। स्टीम लेने से नाक बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाते हैं, ब्रीथ अच्छे से होता है एंड जिसके वजह से स्नोरिंग भी नहीं होता है। एक ग्लास गर्म दूध के अंदर 2 चम्मच हल्दी बहुत ही अच्छे से मिला लीजिए एंड इसी हल्दी वाला दूध को अगर आप एवरीडे डिनर के बाद लेते हो तो स्नोरिंग एकदम बंद हो जाएगा, क्योंकि हल्दी में बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीसेप्टिक एंड एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ रहते हैं जो स्नोरिंग को स्टॉप करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। अगर आप अपने स्नोरिंग को एकदम कम्प्लीटली बंद करना चाहते हो तो लहसुन से अच्छा और कुछ भी नहीं है। रोज़ रात 4-5 लहसुन लीजिए एंड देन खाइए उसे और ब्रश करके सो जाइए। लहसुन हमारे नाक के अंदर जो म्यूकस जम जाते हैं वो उसे क्लियर करते हैं एंड नाक को क्लीन रखते हैं, जिसके वजह से हम बहुत ही अच्छे से ब्रीथ कर पाते हैं एंड ऑब्वियसली एंड स्नोरिंग भी नहीं होता है। स्नोरिंग को कम करने की सबसे ईजीएस्ट वे है हनी। हनी के अंदर एंटी माइक्रोबायल एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ रहते हैं। एक्चुअली दिस प्रॉपर्टीज़ आर वर्क्स अगेंस्ट स्नोरिंग। एवरी डे 1 चम्मच हनी लेने से स्नोरिंग के साथ साथ थ्रोट प्रॉब्लम एंड कफ कोल्ड भी बहुत ही अच्छे से ठीक हो जाते हैं। होप इस वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। इनमें से जो रेमेडी आपके लिए इजी होगा उसे आप फॉलो कीजिए एंड उसे कंटिन्यू कीजिए। देन आप देखोगे कि स्नोरिंग की प्रॉब्लम एकदम बंद हो जाएगा। सी यू इन माय नेक्स्ट वन। टिल देन बाय।